अभी हम आए हैं अटक पे और इंशाल्लाह शिकार करेंगे मुर्गाबियों का तीत और इंशाल्लाह कल हम शिकार करेंगे डक्स को सुबह सवेरे। हाँ जी इंशाल्लाह। M416 भी है फॉर सिक्योरिटी। हाँ जी सो देखते रहिए। हाँ जी बिलाल तो पहुँच गए। हाँ तो बिल्कुल पहुंच गए खैर से। हाँ और इंशाल्लाह कल सुबह सवेरे हम अपने मोर्चे संभालेंगे हाँ और शिकार के लिए शिकार के तो लिए इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। और बिल्कुल दरिया के किनारे पे अभी मछलियाँ पका अभी रात भी है तो शक्ली भी तोड़े डार्क डार्क है। इंशाल्लाह सुबह पता चल जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस वक्त पहुंच गए हैं और जैसे ही हम पहुंच गए तो हमारा मोबाइल में जो चार्ज था वो ख़त्म हो गया। गुड। हाँ जी इंशाल्लाह। तो अब कुछ सीन कुछ ऐसे है कि अभी तो हम खाना खाएंगे हाँ फिर सोएंगे जागेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हाँ जी सुबह सुबह तैयारी में है। मैं ये चूज़ करूँगा बेकार ट्रम्प। First time in my life to hunt ducks with barbour. Trap 2000। हाँ जी अब हम बोट को पानी में उतारेंगे। रात को पानी थोड़ा ज़्यादा आगे आया था वो सो वापस कम हो गया पानी। संगा जी हाँ जी आवाज़ लगा ली उनको नीचे। हाँ जी अब हम यहाँ पे उसको शिकार करेंगे। कारतूस भी कार्ट्रिजेस भी लोड हो गए। हाँ रहो भाई। शॉट लेते वक्त अंधेरा था क्योंकि सुबह की नमाज से पहले गए थे तो अंधेरा था। सिर्फ शॉट की आवाज़ आपको सुनी होगी। उस वक्त हमारी फर्स्ट डक हंट हुई। हाँ जी ये मैंने अभी फर्स्ट शॉट में माशाल्लाह फर्स्ट टाइम इन माय लाइफ डक को हंट किया। डायरेक्ट डेड। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। गुड जॉब टॉनी। माशाल्लाह।
पहली वाली ये दूसरी वाली सुभान अल्लाह ये जा ओडू क्या होएगा ना क्या ये दूसरी भी मैंने मार दी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी 2 हो गए। देखो ये माने जाओ दौड़ मारे ये माने डस फीमेल मलाड अब ये भी शूट कर दिया। दोनों ने एक ही को शॉट कर दिया। 3 हो गए। अमेरिकन कूट को भी शूट कर दिया। हाँ जी लेने आ रहा है। इस वक्त थोड़ी रोशनी आ गई थी, अजान भी हो चुकी थी और मैंने अमेरिकन कूट को शॉट कर लिया। वो दूसरा जफर भाई कॉल पे बिजी था और ये अमेरिकन कूट आ गई और मैंने उनको शॉट कर दिया। तो ये भी हंट का हिस्सा बनी। दे रहा है गुड शॉट गुड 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 गुड। Das ist ein Schwarze. Ulam. इस वक्त स्टील को हमने कई कार्ट्रिज शॉट किए इन पे मगर ये हाथ नहीं आ रही थी। फिर टोनी जाकर उन्होंने ले आया। शिकार कर लिया है और बस अभी वापसी में वो डिकॉयस को वापसी में वापस डाल रहे हैं। हाँ जी काफ़ी मज़ा आया और ये जैकेट देख ले काफ़ी बड़ा भी है मुझ पे। हाँ जी बहुत ज़्यादा मज़ा आया। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था बाराबोर का और ये देख ले सारे मैंने ही मारा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह दैट्स फैबुलस। आपको ज़्यादा व्हील भी दिखा लूँ। क्या खूबसूरती है यार की जगह की। देख ले वो फिशिंग कर रहा है फिशिंग। ये आप देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कि हम स्पीड में थोड़ा स्लो है या मतलब एक ही जगह पे रुके हुए हैं। पानी देख ले और हमें देख ले प्रेशर रहेगा ना वो